हेलो फ्रेंड, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है कार प्लस डायग्नोस्टिशियन। आज एक बहुत ही मज़ेदार हम एक प्रॉब्लम लेके आए हैं, जो कि एक गाड़ी है मित्सुबिशी की। तो इसमें क्या हो रहा है, गाड़ी जो है चलते चलते जर्किंग आ रही है, अचानक ही आरपीएम फ्लक्चुएशन हो रहा है। तो वो चीज़ जो है हमें कस्टमर ने वीडियो में बताया था कि इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है। तो कस्टमर जा रहे थे गुजरात से बेंगलोर। तो बीच में जो हमको प्रॉब्लम आई, तो हमसे कांटेक्ट करने के बाद हमने उस गाड़ी को हमारे वर्कशॉप पे मंगाई। तो एक्चुअली ये गाड़ी आई है कल रात नाइट में। तो अभी मॉर्निंग में इसका काम हम शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैं जाते जाते इस वीडियो को बना रहा हूँ। तो आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोज़ को लाइक करते रहिए। तो चलिए, सबसे पहले जो है मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ इस गाड़ी में कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो जैसे कि मैंने बताया कि जर्किंग हो रहा है, इंजन का आरपीएम फ्लक्चुएशन हो रहा है। तो उस चीज़ को डायग्नोज करने के लिए सबसे पहले हम जो है स्कैनिंग करते हैं। तो स्कैनिंग की तरफ हम बढ़ते हैं। तो चलिए सीधा। तो सबसे पहले मैं आपको गाड़ी चालू करके दिखाता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो अभी इग्निशन ऑन है, तो मैं गाड़ी चालू करता हूँ। तो आप मीटर पे देखते रहिए, फ्लक्चुएशन हो रहेगा, यहाँ पे फ्लक्चुएशन होते रहेगा। चेक लाइट तो है ही है। ये देखो, एक्सीलेटर देने के बाद एक्सीलेटर नहीं बढ़ पा रहा है, जैसा बढ़ना चाहिए उस तरीके से एक्सीलेटर नहीं आ रहा है। और चेक लाइट लगी हुई है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, स्कैन करते हैं। स्कैन करके देखते हैं इसमें क्या क्या कोड बन रहे हैं। तो चलो स्कैन करते हैं सबसे पहले। सॉरी, मिस टच होता है कभी कभी काम करते हो। तो हम आते हैं मित्सुबिशी, गाड़ी को पहले ऑफ कर लेंगे। इग्निशन ऑन, गाड़ी ऑफ, इग्निशन ऑन, ये कंडीशन रहती है। तो अभी कनेक्ट करते हैं इसको। तो अभी स्कैनिंग ले रहा है वो। तो हम डायरेक्ट जाते हैं सिस्टम सिलेक्शन, ओके करते हैं। डायरेक्ट इंजन कंपार्टमेंट में जाके हम चेक कर लेंगे क्या प्रॉब्लम आ रही है। ओके, जापान मार्केट पजेरो, यहाँ से रीड करते हैं फुल कोड। तो अभी एक्टिव में जो है इतने प्रॉब्लम्स कोड इतने स्टोर है इसमें। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, सप्लाई पंप प्रोटेक्शन फेल, सप्लाई पंप एक्सचेंज फेल, ये स्टोर्ड है। इसको हम बाद में देखते हैं। एक्टिव में जो है उस पर काम करेंगे। सबसे पहले आया इंजन ओवर स्पीड कंडीशन, इसको, और ये कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर। तो मेन जो इसमें प्रॉब्लम आ रहा है कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर, जो P0341। इसकी वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पे जो हमारे सिग्नल्स जाने हैं ECM को, वो सिग्नल्स हमारे सही से नहीं जा रहे हैं। तो अब ये क्या हुआ है, इस चीज़ को सबसे पहले हम उस चीज़ को देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो इसके लिए हम सबसे पहले इसकी वायरिंग चेक करेंगे। वायरिंग में कितने सप्लाईज आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं, वो सब चेक करेंगे। अगर वो वायरिंग अगर ओके रही तो फिर हम सेंसर को बाहर निकालेंगे। सेंसर को निकालते वक्त उसका लोकेशन कहाँ पे आता है और किस तरीके से निकालना है, वो भी आपको मैं इस वीडियो में शेयर करूँगा। तो लास्ट तक हमारे वीडियो में बने रहे, प्रॉब्लम को सॉल्व करके हम देखते हैं। तो इस वजह से जो है इस कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर जो कोड आया, इसकी वजह से ही जो इंजन स्पीड की कंडीशंस, ये दो चीज़ें एक साथ आती हैं। तो उस चीज़ को हम सॉल्व करते हैं। तो चलो सबसे पहले इसको हम क्लियर करके देखते हैं क्या होता है। तो ये चीज़ को सबसे पहले हम क्लियर फॉल्ट कोड करते हैं। ओके, इंजन स्टॉप, इग्निशन ऑफ, मेमोरी क्लियर हो गई। तो अभी देखते हैं क्या रही है। टी कैम का नोट, ये ठीक है, कैन का है, इसको हम बाद में देखते हैं। तो अभी ये सब चीज़ें चली गई। तो अभी गाड़ी को सेल्फ लगा के देखते हैं क्या होगा। ठीक है, चेक लाइट तो अभी नहीं दिखा रहा है, लेकिन कुछ टाइम के बाद या कुछ समय के बाद तुरंत जो है ना चेक लाइट आपको आएगी वापस। तो अभी देखते हैं कब आएगी चेक लाइट। तो जैसा कि अभी आप देख पा रहे हो स्क्रीन पे, तो चेक लाइट आ चुकी है। तो अभी मैं गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश करता हूँ, गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो स्टार्ट हो चुकी है गाड़ी। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, गाड़ी स्टार्ट है हमारी। अभी चेक लाइट, इंजन आई है। तो चलो इसको स्कैन करके देखते हैं कि क्या उसको फॉल्ट कोड आया है। तो अभी स्कैनर की तरफ ले चलता हूँ मैं आपको। सॉरी, रीड फॉल्ट कोड। तो देख रहे होगे कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर,
तो इस चीज़ को डायग्नोस करना है। तो चलो सबसे पहले हम क्या करते हैं, वायरिंग की इसकी चेक कर लेते हैं, वायरिंग में कितना सप्लाई आ रहा है। वायरिंग चेक करने के बाद सप्लाई अगर ओके रहा तो फिर सेंसर निकाल के देखेंगे कि क्या दिक्कत आ रही है इसमें। तो मैं उस चीज़ का जो है आपको लोकेशन भी बताता हूँ कि सेंसर कहाँ रहा है। तो सबसे पहले गाड़ी ऑफ करते, इग्निशन ऑफ कर देंगे। तो अभी मैं आपको लोकेशन बताता हूँ। ये सेंसर का लोकेशन है। आपको जो है इंजन से पीछे साइड में आना है। पीछे साइड में आने के बाद दिखेगा, शायद आपको मैं बताने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ से नीचे जाना है इस चीज़ में। तो अभी आप देख पा रहे होंगे, ये जो मेरा हाथ लगा हुआ है, यही सेंसर है। इसका मैंने कपलर अभी निकाला है। कपलर में हम सप्लाई वोल्टेज वगैरह चेक करेंगे तो यहाँ पे बटता है। तो इस सेंसर को भी निकालेंगे। सबसे पहले इसमें सप्लाई चेक करते हैं कि किस तरीके से सप्लाई अगर ओके रहेंगे तो फिर आगे हम इस सेंसर को निकाल के चेक करेंगे इसमें क्या दिक्कत आ रही है। तो अभी सबसे पहले इसका हम सप्लाई वोल्टेज चेक करते हैं। तो इसके लिए मल्टीमीटर लेंगे। मल्टीमीटर का जो है एक प्रोब हम नेगेटिव पे लगाएंगे, पॉजिटिव पे चेक करेंगे कितना सप्लाई आ रहा है। तो अभी सबसे पहले हमने मल्टीमीटर जोड़ लिया है। इसका नेगेटिव प्रोब बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पे और पॉजिटिव मेरे हाथ में जो कि सप्लाई में चेक करूँगा इसे, और इसको डीसी वोल्टेज पे रखा हुआ है। तो अभी यहाँ पे कपलर ओपन है इस साइड से। तो ये देख रहे हो, मैं इससे पहले वीडियो में बताया था, जो हमारा लॉक आता है उसको ऊपर रखना है। उस पोजीशन से लेफ़्ट साइड में 1 नंबर काउंट करना है, 2, 3 इस तरीके से हमको काउंट करना है। तो अभी मैं सबसे पहले कपलर को अपनी पोजीशन में लेके 1 नंबर काउंट करता हूँ। 1 नंबर इस पे पिन पे कितना आ रहा है सप्लाई वो चेक करते हैं। तो 1 नंबर पे मैंने लगाया और मीटर दिखाओ। मीटर पे आप देख रहे होगे 5.02 वोल्ट आ रहा है। 1 नंबर पे 5.02 वोल्ट, ठीक है। सेकंड चेक करते हैं। सेकंड पिन में लगाया है सेंटर पे, और अभी मीटर पे देखते हैं 5.03 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। उसके बाद लास्ट में चेक करते हैं। मीटर दिखा 24.8 मिली वोल्ट आ रहा है। इसका मतलब ये हुआ हमारा ग्राउंड। एक इसमें आया हमारा 5 वोल्ट रेफरेंस जो 1 नंबर पिन में आ रहा है। सेकंड सेंटर वाले पे हमारा सिग्नल रहेगा जो कि हमारे सेंसर से रिटर्न होके ईसीएम को जाता है, जो कि वोल्टेज वेरी होने के वोल्टेज वेरिएशन में ही वो सिग्नल हमारे ईसीएम तक पहुंचता है। और तीसरा जो है हमारा ग्राउंड है। ग्राउंड कंफर्मेशन करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, उसको कंटिन्यूटी मोड पे डालते हैं। तो अभी देख पा रहे होगे आपको साउंड आ रहा है। तो ये हमारा ग्राउंड कंफर्म हो गया। तो वोल्टेजेस वगैरह सब बराबर है। तो अभी हम क्या करते हैं, इसका सेंसर खोल के चेक करते हैं कि सेंसर कहीं वियर आउट तो नहीं हुआ है या फिर ऑयल डिपॉजिट वगैरह क्या हुआ है, वो खोल के देखते हैं। उसकी वजह से प्रॉब्लम आ सकती है। तो चलो अभी हम प्रोसेस करते हैं। सेंसर निकाल के आपको हम दिखाएंगे किस तरीके से सेंसर निकलता है। बंद करो। तो कोई भी सेंसर खोलने से पहले सेफ्टी प्रिकॉशन लेना है कि हमारे को जो नेगेटिव पॉइंट आता है बैटरी का, उस नेगेटिव पॉइंट को डिस्कनेक्ट करना है बैटरी से, जो कि अगर कुछ काम करते हुए कहीं सप्लाई वगैरह इधर उधर टच हो गया तो कुछ शॉर्ट्स वगैरह ना हो। इसके लिए सेफ्टी पर्पज़ के लिए हम नेगेटिव पॉइंट जो है उसको निकाल देंगे बैटरी का। तो अभी बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल हमने हटा दिया है। तो अभी हम सेंसर जगह से खोलते हैं। तो सेंसर का लोकेशन आपको मैं बता चुका हूँ कि ये जो है बैक साइड में नीचे आता है। तो कंजेस्टेड जगह, बहुत कंजेस्टेड है, तो फिर भी आपको मैं बताता हूँ। और फिर से और एक बार आप मेरे हाथ की तरफ देखना है, आपको समझ में आएगा कि सेंसर कहाँ पे है। तो ये नीचे साइड में है, मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। ये देखो, आप जो मेरा देख रहे हो हाथ, ये सेंसर आता है। इसके नीचे जो है 10 का एक नट बोल्ट रहेगा छोटा वाला। तो खोलने के बाद सेंसर आपको निकल जाएगा। तो यहाँ से 10 का नट आता है, बोल्ट आता है, सॉरी, बोल्ट निकालने के बाद सेंसर बाहर आएगा। तो अभी हम सबसे पहले सेंसर को निकालते हैं। निकालने के बाद पोजीशन उसकी चेक करते हैं।
सेंसर खराब है इसका। तो अभी आप पोजीशन देख रहे होंगे सेंसर की, ये देखो यहाँ पे पूरा जो है डिपॉजिट, मेटल डिपॉजिट होके ख़राब हुआ है शायद ये। आप देख रहे होगे ये पोजीशन पूरी। तो ये देख पा रहे होगे पूरा डिपॉजिट हुआ है यहाँ पे। तो अभी एक बार इसको साफ़ करके चेक करते हैं हम क्या कंडीशन आती है। देख पा रहे होगे आप, यहाँ पे देखा रोशनी में दिखा। तो अभी सेंसर का मैं आपको क्लोज दिखाता हूँ। तो ये देख पा रहे होगे, थोड़ा फोकस नहीं हो पा रहा है। तो देख रहे होगे सेंसर की क्या कंडीशन हुई है। ये देखो इस तरीके से पूरा सेंसर ख़राब हो चुका है ये। तो एक बार इसको क्लीन करके चेक करते हैं हम। अगर सही से परफॉर्मेंस दिया तो हम इसको रखेंगे, नहीं तो फिर इस सेंसर को चेंज कर देंगे। तो चलो अभी इसको क्लीन करते हैं सबसे पहले। जब सेंसर क्लीन करते हैं तो सेंसर को ध्यान रखना है कि कहीं इसको गिर ना जाए, कहीं इसको मार ना लग जाए। इसको टिप को अगर मार लगता है, हेड करता है, तो इसमें क्या है सेंसिटिव फिल्म्स रहती है जो डैमेज होने की चांसेस रहते हैं। तो उस चीज़ को प्रिकॉशन लेते हुए जो है धीरे से हमको काम करना है। तो अच्छे से क्लीन हो रहा है। तो देखो अभी पहले किस कंडीशन में था, तो अभी अच्छी तरीके से क्लीन हो चुका है। यहाँ पे पूरा जो है डिपॉजिट हो चुका था, जो पार्टिकल्स वगैरह थे और ऑयल वगैरह थे, एक अच्छी तरीके से फिल्म चढ़ी हुई थी, जिसकी वजह से इस सेंसर को सिग्नल सेंड करने में बहुत दिक्कत आ रही थी। तो अभी इसको अच्छी तरीके से क्लीन हो चुका है। तो वापस इसको जो है रिफिटिंग करके एक टेस्ट ड्राइव लेके देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम अभी इसमें सॉल्व हुआ है या नहीं, या वही प्रॉब्लम आ रहा है। अगर सॉल्व हुआ है तो ओके, अगर नहीं आ रहा है तो इस सेंसर को हम चेंज कर देंगे। क्योंकि सेंसर चेंज इसलिए कर रहे हैं कि जो हमारे कपलर में वोल्टेजेस हमने चेक किए थे, वोल्टेजेस सही थे, बराबर थे, जिसकी वजह से हमें सेंसर में उस पर हमारा फॉल्ट जाता है। तो सेंसर चेंज करके देखते हैं। तो सबसे पहले अभी यही सेंसर को क्लीन किया है, यही सेंसर लगाएंगे, टेस्ट ड्राइव लेंगे। टेस्ट ड्राइव में अगर कंप्लीट वो पास हुआ है तो यही सेंसर को रख के कस्टमर को गाड़ी दे देंगे। अगर नहीं तो इस सेंसर को चेंज कर लेंगे। मैक्सिमम तो यही आता है रेंज परफॉर्मेंस में वगैरह। जो आपको प्रॉब्लम अगर आ रहा है, रेंज परफॉर्मेंस का कोड अगर बन रहा है, तो आपको सेंसर निकाल के एक बार चेक करना है कि कहीं इसमें कार्बन वगैरह जो है या मेटल पार्टिकल्स डिपॉजिट हुए हैं नहीं। वो क्यों पकड़ते हैं, इसमें जो है मैग्नेट आता है अंदर, जो है सेंसर में मैग्नेट रहता है। मैग्नेट की वजह से जो बारीक बारीक पार्टिकल्स, मेटल पार्टिकल्स आते हैं यहाँ पे डिपॉजिट हो जाते हैं। तो इसमें सेंसर्स को प्रॉब्लम्स आते हैं। खासकर ऐसा कैम सेंसर में आता है। तो फ्रेंड्स अभी आप देख पा रहे होगे रीडिंग, मैं तकरीबन 15 किलोमीटर रन करके आया हूँ और गाड़ी चालू है। तो अभी तक चेक लाइट वगैरह नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमने काम किया था वो सक्सेस हुआ है। तो अगर कभी भी इस तरीके से परफॉर्मेंस, रेंज परफॉर्मेंस का अगर सेंसर का, कोई सेंसर का अगर प्रॉब्लम आए, तो सबसे पहले उसकी वायरिंग चेक करना है। फिर सेकेंड उसमें वोल्टेजेस कितने आ रहे हैं वो चेक करना है। सब ओके रहा तो लास्ट में सेंसर निकाल के उसकी क्लीन करना है। अगर उससे भी काम नहीं हुआ तो लास्ट में सेंसर आप चेंज कर सकते हो। अगर क्लीन करने के बाद वो अगर प्रॉब्लम सॉल्व होती है तो चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी गाड़ी ओके है, पिकअप वगैरह सब कुछ है, अभी फ्लक्चुएशन वगैरह कुछ नहीं है। तो इस तरीके से काम हमारा कंप्लीट हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए, ताकि आने वाले जो दिनों में है हम इसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए शेयर करते रहें। तो बने रहिए।